Hello everyone. As we know that the consonant C has different sounds like k and s in many words. तो आज की वीडियो में हम ये पढ़ेंगे कि C को हम स कब पढ़ेंगे और C को हम क कब पढ़ेंगे, राइट? जब कॉन्सोनेंट C के साथ E, I और Y किसी भी वर्ड में आए तो C का साउंड स हो जाता है और when C is followed by any other letter तो C का साउंड क हो जाता है, राइट? आई मीन C के साथ जब E, I, Y आए तो C का साउंड स हो जाता है और इसके अलावा C के साथ कोई भी अल्फ़ाबेट आए तो C का साउंड क होता है, राइट? लेट्स सी सम एग्जाम्पल. तो बेबी जब C के साथ I, E, Y आएगा तो उसका साउंड स हो जाएगा. ओके जैसे CITY तो C का साउंड क्या होता है क, लेकिन C के साथ जब I आया तो इसका साउंड क्या हो जाएगा सिटी, सिटी. अब देखो CE है, Y ले लो, CYCLE साइकिल. C के साथ क्या आया है Y तो क्या हो जाएगा, यह क ना होके काइकल नहीं होगा, साइकिल. अब यहाँ पे देखो स का भी साउंड है और क का भी साउंड है. तो स का साउंड क्यों है, क्योंकि इसके साथ Y आया है और क का साउंड क्यों आया है, क्योंकि यहाँ पे L है. तो IEY इनके अलावा कोई भी अल्फाबेट आएंगे तो इसका साउंड क्या होगा क. और IEY C के साथ आएंगे तो इसका साउंड हो जाएगा स. ठीक है. नाउ लुक एट हियर के साउंड. ओके जब C का साउंड के होता है क एट कैट, क अ प. यू का साउंड होता है अ, क अ प कप, क अ ब कॉप. ठीक है. अब यहाँ देखो C के साथ क्या है आई तो इसका साउंड क्या हो जाएगा CENT. अब C के साथ क्या आया है E आया है ना तो सेंट CIRCLE. एक C के साथ I आया है, एक C के साथ L आया है तो किसका साउंड हो जाएगा क और किसका साउंड हो जाएगा S. यस फर्स्ट वाले का साउंड हो जाएगा S और सेकंड वाले का K, यानी सर्कल. उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे K साउंड है और S साउंड है. आपको इसमें से आपको बोल के पढ़ना है, देन आपको आइडेंटिफाई करना है कि किसमें S का साउंड आ रहा है, किसमें K का साउंड आ रहा है. आपको अपने से खुद से फील करना है. ठीक है. Thanks for watching the video. Like and subscribe करना मत भूलना.